कैसा लग रहा है हमें? अभी कैसा लग रहा है? मंटू यादव। क्या बोले नाम? मंटू यादव। मंटू क्या तो कि कब से देता था आईडी का? कब से आता आपको? 6 महीने सर। अभी मेरा सेटिंग होने के बाद कितना कम हुआ आपको? ये लगभग 80% सर। 80% हुआ। खुश है इलाज से? हाँ खुश है सर। 6 महीने से बहुत दर्द हुआ। बहुत दर्द सर, सुबह में उठ नहीं पा रहे सर। गोली दवा कितना खाए? गोली बहुत है। 6 महीने से गोली दवा खा रहे थे, हाँ सर। कम नहीं हुआ हमारा। कम नहीं हुआ सर। हमारा एक सेटिंग से अभी 80% कम हुआ। ओके सर। बिल्कुल कम है पेन अभी। हाँ पैन कम है सर। खुश है क्या इलाज से? सर खुश है सर। हैप्पी? हैप्पी सर। वेरी